بسم الله بسم الرحمن الله الرحيم الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا حبيب الله تیرے قدموں میں جو ہے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے تیرے قدموں میں جو ہے نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا آقا کو نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا دل عبس خوف سے پتا سا اڑا جاتا ہے ہلکا صحیح بھاری ہے بھروسہ تیرا پلہ ہلکا صحیح بھاری ہے بھروسہ تیرا اور تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نعت لکھنے کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں نعت لکھنے کے لیے لفظ کہاں سے لاؤں دل یہ کہتا ہے کہ میں پہلے مدینے جاؤں دل یہ کہتا ہے کہ میں پہلے مدینے جاؤں نہاں ذکر محمد ہے آیا ذکر محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہاں ذکر محمد ہے وہاں ذکر محمد ہے یہاں ذکر محمد ہے پڑھ لو یہاں ذکر
محمد ہے وہاں ذکر محمد ہے بولو یا ذکر محمد ہے وہاں ذکر محمد عطائیں ڈھونڈ لیتی ہیں جہاں مصطفیٰ عطائیں ڈھونڈ لیتی ہیں جہاں مصطفیٰ بلے عطائیں ڈھونڈ لیتی ہیں جگہ مصطفیٰ اور کرم بھی دیکھ لیتا ہے کرم بھی دیکھ لیتا ہے کہاں ذکر محمد ہے کرم بھی دیکھ لیتا ہے کرم بھی دیکھ لیتا ہے کہاں ذکر محمد ہے بولو یا ذکر محمد ہے وہاں ذکر محمد ایک شعر شاعری کی دنیا کے وزیر اعظم تشریف رکھتے ہیں ایسا شاعر میں نے فی الحال اس وقت فی زمانہ نہیں دیکھا اللہ کا شکر ہے الحمدللہ کہ ہم ایسوں کو چاہتے مانتے ہیں اور یہ ہم لوگوں کو چاہتے مانتے ہیں ایک شعر پڑھوں گا سماعت کریں بالخصوص محترم آصف رضا صدیقی صاحب قبلہ کی خاص توجہ خدا سے اس تعلق کا شرف ہم کو بھی حاصل ہے خدا سے اس تعلق کا شرف ہم کو بھی حاصل ہے کہ اس کے اور ہمارے گھر میں ذکر محمد ہے اور ہمارے ذکر محمد ہے بولو یا ذکر محمد ہے وہاں ذکر محمد ہے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ یا رسول اللہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ اور بڑی ہی معذرت کے ساتھ گزارش کرانے کی کوئی فرمائش نہ کریں وجہ یہ ہے کہ میرے پاس پہلے سے محترم سلیم بھائی کی جانب سے لسٹ آ چکی ہے مزید اگر اس لسٹ کے مطابق میں پڑھنا شروع کروں تو تقریباً دو گھنٹے لگیں سمجھ رہے ہیں تو مزید کوئی فرمائش نہ کریں مجھے تھوڑا ادھر ادھر کرنا پڑے گا ہے نا سمجھ گئے نا ایک کلام پیش کرتا ہوں تضمین بر کلام اعلیٰ حضرت مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ ایک مرتبہ اور درود شریف پڑھ لیں اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معنی الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم والہ و صحبہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایسی ہو جائے عطا
दिया आपने, बयान समाज दिया। हम भी यही दुआ करते हैं कि ऐसी हो जाए आता उल्फल रसूलुल्लाह की, दिल न सह पाए कभी फुरत रसूलुल्लाह की। कौन समझे का भला अजमत रसूलुल्लाह की, अर्श हक है मसनद रिफात रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। बोलो अर्श हक है मसनद रिफात रसूलुल्लाह की, ता कयामत होंगे चर्चे मुस्तफा के नूर के, जिनकी नाले पाक से तवज्जो जिनकी नाले पाक से उड़ते हैं जर्रे नूर के, सर्रे झड़कर तेरी पैजारों के ताज सर बनते हैं सैयारों के, जिनकी नाले पाक से उड़ते हैं जर्रे नूर के, एक दिन देखेंगी ये आँखें भी जलवे नूर के, कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्म नूर के, जलवा फरमा होगी जब तलअत रसूलुल्लाह की, जलवा फरमा होगी जब तलअत रसूलुल्लाह की। बोलो अर्श हक है मसनद रिफअत रसूलुल्लाह की, बादशाहों से भी आला उनके दर का है गदा, उनके दर से खाली दामन कोई ना वापस गया, दिल से दे तू भी शहंशाह मदीना को सदा लावा रब्बे अर्श, जिसको जो मिला उनसे मिला है खलीलुल्लाह को हजत रसूलुल्लाह की, है खलीलुल्लाह को हजत रसूलुल्लाह की। अर्श हक है मसनद रिफअत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। और ये शेर भी समाप्त कर ले, कर ले, कर ले, कर ले, कर ले, करके तौहीन शके वाला, करके तौहीन शके वाला न यूं मसरूर हो, बेअदब गुस्ताख हो तो जाहिलो मगरूर हो, अहले सुन्नत इसी खातिर तू ना मंजूर हो, तुझसे जन्नत से क्या मतलब वहाबी दूर हो, तुझसे जन्नत से क्या मतलब वहाबी दूर हो, रसूलुल्लाह जन्नत रसूलुल्लाह
رسول اللہ کے نت تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی تو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہابی دور ہو رسول اللہ کے رب نے جو بخشی ہے عزت اس پہ مت کرنا غرور رب نے جو بخشی ہے عزت اس پہ مت کرنا غرور ذکر سے آقا کے ہیں کوثر کبھی ہونا نہ دور ذکر شاہ انبیاء سے دل کو ملتا ہے سرور رضا خود صاحب قرآن ہے حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر بدعت رسول اللہ کی تجھ سے کب ممکن ہے پھر بدعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت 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 رسول اللہ کی سلیم بھائی کو تھوڑا سا گھبراہٹ ہو رہی ہے کہ کہیں مائک کی آواز کم نہ کر دی جائے یا کچھ مسئلہ نہ ہو جائے تو ان کی بڑی خواہش ہے کلام کی تو اسی کو پڑھ دیں اچھا ماشاء اللہ اس کے بعد ہماری چھٹی ہے سبحان اللہ ٹھیک ہے مچل کے بولیں سبحان اللہ کلامِ اندازِ حسان الحین کلام مرشد کریم اصول فیوض و برکات کے حوالے سے پیش کرتا ہوں مل کر پڑھیں گے انشاءاللہ مصطفی ذات یکتا مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں مصطفیٰ ذات یکتا آپ ہیں یک نے جس کو یک بنایا آپ ہیں جس کو یک بنایا آپ ہیں آپ ہیں آپ ہیں یک جس کو یک بنایا آپ ہیں مصطفیٰ ہے
करते हैं के आप है आप जैसा कोई हो सकता नहीं आप जैसा कोई हो सकता नहीं अपनी हर खूबी अपनी हर खूबी आप है साथ आप यकीन जिसको बनाया आप है आप किल में नूर की पहले किरण किरण भान आपका मतलब तो समझते होंगे आप आपके मतलब क्या है पे नहीं बे बा आब क्या मतलब है पानी हम कहते हैं ना आबे जमजम जमजम का पानी आबे जमजम का पानी ये मत बोलिएगा कभी ये गलत है जुमला आबे जमजम जमजम का पानी हो गया तो आप माने पानी और गिल माने अरे सुभान अल्लाह गिल के मतलब होते हैं मिट्टी के ठीक है हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जब पुतले खाकी तैयार हुआ तो उसमें रूह डाली गई और रूह फिर बाहर आ गई अल्लाह रब्बुल इज्जत से रूह ने कहा कि परवरदिगार बहुत अंधेरा है इसमें मैं नहीं रह सकती इसमें मैं नहीं रह सकती फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो अपने नूर से अपने महबूब के नूर को पैदा किया था उस नूर मोहम्मदी को दाखिल किया फिर रूह डाली गई फिर तो ठहर गई अब अगर वो नूर मोहम्मदी दाखिल ना होती ना होता अगर नूर मोहम्मदी दाखिल ना होता तो आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक कैसे होती और हम कैसे पैदा होते हम आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं लेकिन अब देखें आदम अलैहिस्सलाम की जान कौन है आदम अलैहिस्सलाम की भी जान कौन है बोले मचल के सुभान अल्लाह आप गिल में नूर की पहली किरण किरण जाने आदम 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 जाने आदम आदम जाने हव्वा जाने आदम जाने हव्वा आप मुस्तफा ये साथ यकदा आप ये जिसको बनाया आप जान जा तू ही जाना करारे जा तू जाने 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 मसीहा आप जाने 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 मसीहा आप जाने इमाम इश्क मोहब्बत मोहब्बत फरमाते हैं तीसरी जिल्द में जाने मसीह अपने मसीहा की साथ है जाने मसीह अपने मसीहा की साथ है मुर्दे जिलाना उनके हुजूर एक बात है क्या गम रज़ा हूँ अब्दे खुदा उम्मते नबी आले रसूल ही पे
तरीके निजात है जा तू ही जाना करारे जा तू जाने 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 मसीहा आप जाने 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 मसीहा आप है मुस्तफा है साथ यकदा आप है और आपकी तलाक को देखा जान दी कब्र में पहुंचा तो देखा आप है कब्र में पहुंचा तो देखा आप है कब्र में पहुंचा तो देखा बरदर आमद गदा बहरे सवाल मक्ता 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 पूरा मजमा मिल गया है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह गर्मी भी है गर्मी भी है गर्मी भी है गर्मी भी है लेकिन आप हजरत माशाल्लाह खड़े होकर समाज कर रहे हैं आप हजरत भी गर्मी को बर्दाश्त कर लेकिन यहां से इश्क की गर्मी पहुंच रही तो इश्क की गर्मी को मुकद्दम रखिए और ये जो गर्मी लग रही है इसे ज़हन से निकाल ज़हन से निकाल मचल के बोलिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बरदरत आमद कदा बहरे सवाल हो फैला अख्तर करारा अब हो फैला अख्तर करारा अब मुस्तफा साथ यकदा अब जिसको बनाया मेरा बड़ा दिल चाह रहा है कलाम का कलाम का कलाम वो फरमाइश नहीं है ख्वाहिश है बिलखुसूस सैयद रफी बापू सैयद ताज बापू तशरीफ रखते हैं और बिलखुसूस आसिफ अज़ा सैफी साहब क़िबला इस कलाम को पढ़ने की मेरी ख्वाहिश हो रही है क्योंकि रंग भी है सुभान अल्लाह और कलाम भी ऐसा ही है सुभान अल्लाह मचल के बोलें सुभान अल्लाह शहरियत समझते हैं आपकी शहरियत क्या है आपकी शहरियत क्या है कहाँ के हैं आप हिंदुस्तान के हैं है ना सूरत के हैं हमारी भी शहरियत ये कि हम हिंदुस्तान भाई आईडी कार्ड आपका जो है इंडिया का और शहरियत हमारे पास भी है तो किस चीज़ की शहरियत है वो समाप्त करें शहरे सना की पास मेरे सना समझते हैं शहरे सना की पास मेरे शहरियत तो है शहरे सना की पास मेरे शहरियत तो है शहरे सना की पास मेरे शहरियत तो है मुझ ना तबाह के सर पे भी रहमत की छत तो है मुझ ना तबाह के सर पे भी रहमत की छत तो है मुझ ना तबाह के सर दरबारे मुस्तफा नहीं देखा तो क्या हुआ तवज्जो दे तवज्जो दे तवज्जो दे तवज्जो दे
मदीने शरीफ कौन कौन गए हाथ उठाए मदीने शरीफ की हाजिरी किस किस को हुई है हाथ उठाए। अच्छा जो जो नहीं जा पाए अब तक वो हाथ उठाए। अल्लाह ताला सबको मदीने पाक की हाजिरी नसीब फरमाए। बिल्कुल दिल से आप इस महफिल पाक में दुआ कर लें। शहादत कराते मौजूद आशिके गौसे आला तशरीफ रखते हैं इंशाल्लाह। मैं भी दुआ करता हूं कि जितने यहां तशरीफ फरमा हैं जिनकी भी हाजिरी नहीं हुई सरकार गौस पाक के सदके में अल्लाह सबको मदीने पाक की हाजिरी नसीब फरमाए। तो आप तमामी हजरात की जानिब से शेर पढ़ दरबारे मुस्तफा नहीं देखा तो क्या हुआ दरबार मुस्तफा से मुझे उनसियत तो है दरबार मुस्तफा से मुझे उनसियत तो है दरबार महफिल का इख्तिताम हो जाएगा और गुजारिश करूंगा कि आवाज बढ़ाने की भी जो है वो इजाजत दे दें। हम हुकूमत के जो फरामीन है उसका एहतमाम करेंगे बिल्कुल जो उनकी परमिशन के मुताबिक हम चलेंगे ऐसा नहीं है। बस ये है कि इजाज़त दे थोड़ी सी आवाज़ बढ़ाने की बस 15 से 20 मिनट में इख्तिताम किया जाएगा इंशाल्लाह। इसके बाद बस मैं आखिरी कलाम पढूंगा उसके बाद सलातो सलाम पढ़ा जाएगा इंशाल्लाह। बचल के बोलें सुभान अल्लाह। अब इस कलाम का इंतखाब इसलिए किया कि आप शेर देखें आप मचल के बोले सुभान अल्लाह। सग माने सग सग सगे मदीना सग माने कुत्ता ठीक है सगे मदीना मदीने का कुत्ता। अब शेर देखें अमीर तो समझते हैं ना मालदार तो समझ नहीं समझते हैं। मालदार समझते हैं कि नहीं हाँ तो बोलिए समझते हैं हाथ उठाइए। हाँ मुझको सगे मदीना काका अमीर ने मुझको सगे मदीना कहा एक अमीर ने ठीक है ठीक है ठीक है उसकी नजर में मेरी कोई अहमियत तो है उसकी नजर में मेरी कोई अहमियत तो मुझको सगे मदीना कहा ठीक है मुझको सगे मदीना कहा एक अमीर ने उसकी नजर में मेरी कोई अहमियत तो है और ये शेर भी देखें शायर कहते हैं बेशक रजा के घर में मैं पैदा नहीं हुआ। हासिले कलाम अशरफ भाई बेशक रजा के घर में मैं पैदा नहीं हुआ शामिल मेरे लहू में मगर रज़विया तो है मसलके आला हजरत मसलके आला हजरत करिया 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 सुभान अल्लाह।
बेशक रजा के घर में मैं पैदा नहीं हुआ, शामिल मेरे लहू में मगर रज़विया तो है, शामिल मेरे लहू में बेशक रजा के घर में मैं पैदा नहीं हुआ, शामिल मेरे लहू में मगर रज़विया तो है, शामिल मेरे लहू में मगर मक्ता समाज फरमाले क्या बात हो अगर, क्या बात हो अगर सर महेश्वर वो पूछूं, तवज्जो तवज्जो तवज्जो, क्या बात हो अगर सर महेश्वर वो पूछ ले जावेद क्यों उदास है, सब खैरियत तो है, जावेद क्यों उदास है, सब खैरियत तो है, आखिरी कलाम कलाम जो गम के आलम में मुस्तफा का ख्याल आया कमाल आया, जो गम के आलम में मुस्तफा का ख्याल आया कमाल आया, जो गम के आलम में मुस्तफा का ख्याल आया कमाल आया, हम के आलम में मुस्तफा का ख्याल आया कमाल आया, जो नाते सरवर को पढ़ के रुख पर जमाल आया कमाल आया, जो नाते सरवर को पढ़ के रुख पर जमाल आया जो नाते सरवर को पढ़ के रुख पर पढ़ के उसको ऐसा करते हैं, जो नाते सरवर को सुन के रुख पर जमाल आया। अच्छा आप देखें, आप देखें आसिफ भाई क़िबला की खास तवज्जो कोशिश की है, ये बहुत से लोगों को हाल भी आ जाता आता है ना, वजदानी कैफियत तारी हो जाती है, होता ऐसा नहीं है कि सभी लोग नाटक करते हैं, किसी किसी को आ जाता है। हमारे वालिद साहब फरमाते हैं हमने तो ऐसे को भी देखा है हाल आते हुए कि हैं बिल्कुल पतले दुबले, मगर जब हाल आया ना तो 10 फीट ऊपर जो छत होती है ना उस पर सर जाके टकराया, ऐसे भी होते हैं आशिक, लेकिन इस्तेमाल किया है, आता इंसानों में ही है ना। लेकिन देखें उदास दिल था के जाने कब वो मुझे बुलाएंगे अपने दर पर, उदास दिल था, उदास दिल था के जाने कब वो मुझे बुलाएंगे अपने दर पर, मदीना जाने का सुन के दिल को जो हाल आया कमाल आया, मदीना जाने का सुन के दिल को जो हाल आया कमाल आया, जो नाते सरवर को पढ़ के रुख पर जमाल आया, नबी के इश्क वफा की खातिर कलम उठाया मेरे रज़ा ने, ज़माने भर की जो नज़दीयत पर सवाल आया कमाल आया, ज़माने भर की जो नज़दीयत पर सवाल आया।
और नबी की अजमत पे कोई कुत्ता कहीं किसी भी गली से भौंका। जो फखरे अज है के रुख पे सुन कर जलाया कमाला। जो फखरे अज है के रुख पे सुन कर जलाया। नबी की अजमत पे कोई कुत्ता कहीं किसी भी गली से भौंका। जो फखरे अज है के रुख पे सुन कर चला लाया कमाला। जो फखरे अज है के रुख पे सुन कर चला लाया। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं हमारे मुसलमान भाई जिन पर जुल्म होता है, तो उन्हें सब्र करना चाहिए और हजरते बिलाल को याद करें और सब्र करें, है ना। नबी के आशिक को ऐ वसी जब सताया दुनिया की जुल्मतों ने। हिलाल समझते हिलाल के माने चांद के होते हैं, है ना। क्या मतलब होते हैं, किसके माने? हिलाल, हिलाल के माने। देखिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नबी के आशिक को ऐ वसी जब सताया दुनिया की जुल्मतों ने, तू हिलाल बन कर ख्याल में जो बिलाल आया कमाल आया। हिलाल बन कर ख्याल में जो बिलाल आया कमाल आया। हिलाल बन कर ख्याल में जो बिलाल आया।